हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे छोटे बच्चों में कोल्ड एंड कफ की। जैसे आजकल वेदर चेंज हो रहा है तो बच्चों में कोल्ड और कफ होने के बहुत चांसेस रहते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, उसके लिए मैं आपको एक होम रेमेडी बताती हूँ। इससे आपके बच्चों को बहुत फ़ायदा होगा। उस होम रेमेडी के लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारी किचन उसमें सब कुछ अवेलेबल होता है। उसके लिए आपको दो सामान चाहिए। एक होना चाहिए जायफल। जायफल वैसे भी बच्चों के लिए अमृत का काम करता है। दूसरा जो आइटम है वो है अनार का सूखा छिलका। अनार के बारे में तो आपने सुना ही है, 100 बीमार एक अनार। इन दोनों से एक बहुत अच्छी होम रेमेडी बनती है जो मैं आपको बताऊंगी। और अनार का सूखा छिलका आप घर पे तैयार कर सकती हैं। अनार तो हम सब के घरों में आता ही है। तो आप अनार को छीलने के बाद उसके छिलके को अच्छे से धोएं। 1 या 2 बार धोने के बाद आप उसको 2 से 3 दिन धूप में रखें। उसके बाद आप उसको 4-5 दिन तक अंदर भी रखें। अंदर रखने के बाद जो छिलका अच्छे से सूख जाएगा तो आप उसको पूरे 12 महीने के लिए एक एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख सकती हैं। और जहाँ तक बात जायफल की है, जिनके बच्चे छोटे हैं उनको वैसे भी जायफल हमेशा अपने किचन में रखना चाहिए, क्योंकि जायफल बच्चों के लिए कोल्ड एंड कफ में जायफल और अनार का छिलका बहुत फ़ायदेमंद रहता है। ये होम रेमेडी बनती कैसे है, चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। आप एक अनार का सूखा छिलका लें और एक जायफल लें। उसके साथ आप ये जो एक मैंने लिया हुआ सिल्क का छोटा पीस है, ये मार्केट में मिलता है, मैंने यहीं से ख़रीदा है। इसको आप अच्छे से धो के सुखा के रख लें। उसके बाद आप एक जो अनार का छिलका है उसको इसके लिए थोड़ा सा 2 बूंद पानी डालें इसके ऊपर और इसको उल्टी साइड से घिसना शुरू करें। ये तकरीबन ½ टीस्पून तैयार होना चाहिए। अब ये देखिए, आपको नज़र आ रहा है ना, ये घिसना शुरू हो गया है। ये आपने इसको घिसा और ये देखिए, ठीक है ना। और इसके बाद आप लेंगी जायफल। जायफल को हल्का सा आप गीला करें। गीला करने के बाद इसके ऊपर आप जायफल को रखेंगे। जितना आपने अनार लिया है उतना ही आप जायफल भी लेंगे। अनार के घिसे हुए अनार के ऊपर ही आप जायफल को घिसना शुरू करेंगे। ये अपने आप ऑटोमेटिकली ही दोनों साथ में मिक्स होते जाएंगे। देखिए आप, बच्चे को कैसे भी खांसी हो उसके लिए ये रामबाण इलाज है। अब आप इसको इस बाउल में लीजिए। इसके ऊपर आप 2 बूंद पानी डालिए और अपनी सबसे पहले आप ये ध्यान रखिए कि आपके हाथ जो है वो बिल्कुल साफ़ सुथरे धुले हुए होने चाहिए, क्योंकि आप इसको फिंगर से लेंगी इसके ऊपर। अब आप एक काम करें, डायरेक्ट चम्मच में ले लें, क्योंकि ये क्वांटिटी इतनी थोड़ी होती है कि आप पहले बाउल में शिफ्ट करेंगे फिर स्पून में लेंगे। इससे बेटर है कि आप डायरेक्ट स्पून में ही ले लें। अब आप इसमें हल्का सा पानी मिक्स करें। पानी ये ध्यान रखें, पानी आर वाटर का ही होना चाहिए। इसकी ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब इसमें आप बिल्कुल नाम मात्र का नमक डालेंगे। लाइक दिस। आपने इसे प्रॉपर मिक्स किया। अब आप ये बच्चे को देने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। जी फ्रेंड्स, अब आपने इस प्रोसेस को पूरा देखा। आप इसे बनाइए और अपने बच्चे को दीजिए। अगर आपके बच्चे को इससे आराम होता है तो आप हमें ज़रूर बताइएगा। आप हमारे वीडियो को शेयर और लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। थैंक